એવા કોઈ વ્યક્તિઓ કે જેમણે ઘણી બધી જગ્યાએ પંચકર્મા સરોવર લીધી હોય અને એ આપણે અહીંયા પંચકર્મા સરોવર કરાવે છે ત્યારે એમને એના કેટલો અલગ અનુભવ થાય છે એમને કેટલું સારું લાગે છે એવા જ એક ડિમ્પલબેન મારી સાથે છે કે જેમણે દિલ્હીમાં અને ઘણી બધી જગ્યાએ પંચકર્મા સરોવર પહેલાં કરાવેલી છે તો આપણો અહીંયાનો એક્સપિરિયન્સ કેટલો અલગ છે અને એમને કેટલું સ્મૂથ અને સારું લાગ્યું અને કેટલું સરસ રીતે એમના શરીરમાં શુદ્ધિકરણ થયું એના વિશે આપણે વાત કરીશું નમસ્તે જય ગુરુદેવ ડિમ્પલ निम्पल जी आपने जो है अलग अलग जगह पे पंचकर्मा करवाया था और हमारे यहाँ पे भी आपका सेवन डेज पंचक्रमा पूरा कंप्लीट हुआ हमने बस्ती किया बाद में बमन विरेचन एक साथ किया और साथ में जो है पूरा ट्रीटमेंट किया तो ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस जो है वो डिटॉक्सिफिकेशन पॉइंट ऑफ व्यू और, और ओवरऑल जो है आपका, आपका स्मूदिंग पॉइंट ऑफ व्यू और, और कैसा रहा ओवरऑल एक्सपीरियंस आपका जैसे कि सब जगह के अपनी अपनी रहता है कि सब जगह अपना अपना कुछ बेस्ट होता है तो यहाँ पे इट वाज वेरी शॉर्ट वेरी इफेक्टिव बहुत अच्छा रहा मेरा एक्सपीरियंस मुझे सातों दिन ऐसा फील नहीं हुआ कि मतलब मैं कोई ऐसा ट्रीटमेंट ले रही हूँ जो बस्ती चल रहा है वामन भी है वेरिएशन भी है तो हैवी नहीं लग रहा था डाइट के लिए मुझे प्रॉपर गाइडेंस थी तो वो मुझे बहुत ईजी लगा मुझे बहुत ऐसे नहीं खाती हूँ तो बहुत दिक्कत होती है बट यहाँ पे मुझे पता नहीं चला इजी हाँ डाइट ईजीली हो गया मेरा और मेरी बॉडी में बहुत लाइटनेस रहा और वामन वाला प्रोसेस मेरा बहुत अच्छा रहा इट वॉज लाइक द बेस्ट एक्सपीरियंस और जो लोग सोचते थे, लग थे लग कि कुछ घबराहट जैसी तो ऐसा आपको कभी नहीं लगा नहीं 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 ऐसा मुझे नहीं लगा। में लगा, ऐसे जरा सा हो जाएगा आराम से बहुत सारे पेशेंट्स का होता है तो बहुत अच्छे से तो इट वॉज वेरी गुड और जो आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस हुआ यहाँ पे जो मसाज होता है हमारे स्टाफ जो है वो मसाज देते हैं ट्रीटमेंट क्या एक्सपीरियंस रहा आपका मसाजेस मुझे बहुत अच्छे लगे स्टीम मसाजेस प्रॉपर लाइक जो टाइम जितना चाहिए ना उतना अच्छे से कर रहे हैं कोई जल्दबाजी में नहीं हो रहा है। तो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी ठीक है और ओवरऑल अगर आप हमारे हॉस्पिटल के बारे में अगर कोई स्टार देना चाहे तो कितने स्टार देंगी इट इज 10 ऑन 10 10 ऑन 10 ठीक है यानी कि जिस जिस प्रकार की फैसिलिटीज आपने दिल्ली में या कोई अलग जगह पे एक्सपीरियंस की थी जो ट्रीटमेंट और फैसिलिटी उतनी क्वालिटी से अच्छी क्वालिटी जो है एटलीस्ट जो है मेट्रोस uh, में जितनी क्वालिटी होती है उस कंपेयर में क्वालिटी जो है आपको येस, मिल येस, पाती क्वालिटी टोटल है और गांधीधाम जैसे सिटी में इतना अच्छा आयुर्वेद का है तो बहुत अच्छा है थैंक यू जय गुरुदेव नमस्ते गुरुदेव। और कुछ आप किसी हमारे बहुत सारे पेशेंट आपको देख रहे हैं तो आप क्या उसको उन लोगों को कुछ पंचकर्म के बारे में कुछ कहना चाहेंगे हमारे यहाँ पे जो पंचकर्म होता है जो आपने अनुभव किया उसके बारे में डेफिनेटली मैं ये बोलूँगी कि देखो पंचकर्मा ना सबको आल में लेना ही चाहिए है ना हम कितना कुछ भी योग से जुड़े हों प्राणायाम से मेडिटेशन से जुड़े हों बट आयुर्वेदा पंचकर्मा ट्रीटमेंट्स लेना ही चाहिए तो यहाँ पे गांधीधाम में बहुत अच्छा अपना संजीवनी आयुर्वेद हॉस्पिटल है तो यहाँ पे डॉक्टर विशाल जी हमें बहुत अच्छे से से गाइड करते हैं तो इट इज़ वेरी गुड सबको लेना आपके माध्यम मैं ज्या कराओ मेरी पास घना बढ़ा पेशा कि पंचकर्मा थी कहीं साइड इफेक्ट थी हो कहीं प्रॉब्लम थो हो होनी वक्त मानी कि पंचकर्मा हकीकत में पंचकर्म जय नबड़ाई नहीं ली आत शरीर में બેને આજે જ વમન કર્યું છે અને આજે જ મારી સાથે એન્ટરવ્યુ આપે છે એમને પૂછી જોઈએ તમને આપકો કેસા લગ રહા હૈ આજ અભી કોઈ એક નહીં મુજે બહોત અચ્છા લગ રહા હૈ એન્ડ ઇન ફેક્ટ સર કે ગાઈડન્સ સે તો મુજે વો હિંમત ભી હૈ કે મુજે ટ્રાવેલ ભી કરના હૈ આજ તો મેં આરામ સે ટ્રાવેલ ભી કર સકતી હું એટલે આયુર્વેદની સારવાર જે છે ને એ જ્યાં ત્યાં કરે ના કરાવો કોઈ પણ જગહ આયુર્વેદ સારવાર કરાવો છો તો તો મેં ત્રણ વસ્તુ ખાસ જુઓ કે પહેલું કે એ ડોક્ટર પાસે બીએમએસ કે એમડી ની આયુર્વેદની ડિગ્રી છે કે નહીં બીજો નંબર એ તમારા જેવા રોગો મટાડી શકે એવો એની પાસે અનુભવ એક્સપિરિયન્સ કે વિડીયોઝ રિવ્યૂઝ છે કે નહીં ત્રીજા નંબરે ખાસી જુઓ કે તમને નબળાઈ ના આવે એવું પંચકર્મ કરાવી શકે અને તમને ગરમ ન પડે એવી દવા કરાવી શકે એવા જ ડૉક્ટર પાસે આયુર્વેદ સારવાર કરાવી જોઈએ જેથી આયુર્વેદનું નામ ખરાબ ન થાય અને પંચકર્મનું નામ ખરાબ ન થાય જે આપને કભી સોચા હતા કે પંચકર્મ એટના ઇઝી મેં કભી આપકા હો જાયગા આપ તો બહુ જગ્યા પર પંચકર્મ કીએ તો બહુ અલગ અલગ મેથડસે હોતા હોય તો હમારી મેથડ આપો કિની ઇઝી લગી मुझे बहुत अच्छा लगा बिकॉज इसमें अलग अलग तरीके से उन्होंने इन्वॉल्व सारी सारी चीज़ें इन्वॉल्व करी हुई हैं तो सेवन डेज में इतना कुछ इतना अच्छे से मुझे ऐसा लगता है कि जब हम वाला पंचकर्मा कराते मतलब तो उसमें ज्यादा टाइम देना ही पड़ता है ग्यारह दिन पंद्रह दिन ऐसा यहाँ पे सेवन डेज में मुझे वो डीपर एक्सपीरियंस हो रहा है मिला ना जितना डिटॉक्सिफिकेशन होना हाँ। चाहिए उतना लगा हाँ। और विदाउट एनी जैसे कोई थकान नहीं कोई हाँ, वीकनेस हाँ। नहीं ये कुछ नहीं ठीक है क्योंकि हम ये चाहते हैं कि ओपीडी बेस्ड पंचकर्म हो पाए लोग आए ट्रीटमेंट करके जा सके आराम से अपना रूटीन कर सके ठीक है जय गुरुदेव नमस्ते थैंक यू